वेलकम बैक टाइम मेरे चैनल दोस्तों। आज हम आ जाए पहाड़ घूमने के लिए। तो देख रहे हैं हम लोग आए पहाड़ घूमने के लिए। तो कैसा लगा हम लोग का पहाड़ घूमने के लिए गाइस। पूरा उस पहाड़ पे देख रहे हैं ना, वो पहाड़ पे वहाँ सब नीचे उतर के हम लोग आए इस पहाड़ नीचे। गाइस बहुत डिफिकल्ट था, थैंक गॉड हम लोग नीचे आ गए। अभी हमको जाना पड़ेगा उधर, जैसे पूरा में जाना पड़ेगा। अभी पूरा में जंगल में हम लगा है, जंगल पूरा भी है। घाम बहुत तो बहुत गिरा इधर, हाथ पंचर हो गया हम लोग का गाइस। क्या बोले, चलो छोड़ो अब इस ब्लॉग को हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं बिना वक्त गवाए हुए। तो जय हिंद, जय भारत, जय संविधान।